इन दिस सीजन एवरीवन सफरिंग फ्रॉम कोल्ड एंड कफ और मैं तो हफ्तों से परेशान थी बट थैंक्स माय फ्रेंड सामिका जिसने ये नेचुरल रेमेडी मुझे सेंड किया। फर्स्टली यू नीड अ ऑरेंज। इसे टॉप से कट करके इसके सेंटर पार्ट के पल्प को रिमूव कर देंगे। फिर इसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी पाउडर डालकर गैस पे कुक करेंगे इसके जूस को बॉयल होने तक। इसे ठंडा करके इसमें 1 चम्मच हनी मिक्स कर देंगे और 3 से 4 घंटे पे 1 चम्मच जूस लेंगे लाइक अ कफ सिरप। And trust me, it works wonder. Try it out and share your result in the comment.